अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है इरफान महमूद और आप देख रहे हैं ओल्ड इज़ गोल्ड न्यू टोटा मोटर यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू करेंगे वो है अवालोन 6 सिलेंडर 2020 3.5। देखिए अंदर से इसका ये डिज़ाइन बहुत प्यारा बनाया गया है। वाइट लेदर लगाया गया है, क्रीम कलर ऑफ वाइट यानी लेदर लगाया गया है इसमें। यह देखें इसका क्लफ डैशबोर्ड, तमाम जदीद फीचर इसमें मौजूद हैं। स्टीयरिंग पे मोबाइल कंट्रोल, ये इधर है जनाब पार्किंग के लिए। उसके बाद अलार्म, इसकी डिग्गी खोलने के लिए, पेट्रोल का रोशनी अप एंड डाउन करने के लिए। ये है जनाब इसका कंसोल। ये देखें कंसोल में बहुत प्यारा डिज़ाइन बनाया गया है यार। इसमें अंदर बहुत गुंजाइश रखी गई है चीज़ों को रखने के लिए। इसका बटन लगाया गया, बटन को प्रेस करेंगे तो फिर ये इसका गियर लगेगा। ओके, चलंत ब्रेक, और ये इसका बसमा है यानी कि फिंगर। इसमें चाबी नहीं आती, इसमें इसको टच करेंगे, दबाएंगे तो ये ऑफ हो जाएगी। ओके, ये है इसका सीट्स, इसकी बैक सीट्स। ये देखें जनाब बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही लेदर ज़बरदस्त किस्म का इस्तेमाल किया गया है। और ये है इसका सनग्लास, ऊपर से भी ये इसको कवर किया गया है प्लास्टिक लगाकर। तो जनाब ये थी आज की गाड़ी। मैं उम्मीद करता हूँ कि सबको ये गाड़ी पसंद आई होगी। बारिश की वजह से बहुत मट्टी पड़ी हुई है गाड़ी पे, कलर ब्लैक होने की वजह से बहुत मुश्किल हो रही है दिखने में। ये है इसके तमाम अगरात, चीज़ें जो इसके साथ आती हैं। ये है जनाब टोयोटा अवालोन टूरिंग 2020 6 सिलेंडर एंड 3.5 cc अवालोन। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।